367 दिनों से वो छोटी सी बली अपनी ड्यूटी पर कायम थी। वो हर दिन दोपहर 2 बजे धूप में सोती, बिल्कुल उसी वक्त जब वो लड़की वहाँ काम किया करती थी। वो शाम 6 बजे खाली कुर्सी के पास जाकर म्याऊं करती, जिस वक्त वो किताब पढ़ने बैठा करती थी। नए लोग बहुत मेहरबान थे। वो उसका खाना और पानी देते थे, मगर वो नहीं जानते थे कि उसके कान के पीछे कौन सी जगह हल्की सी खराशें दें तो वो मोटर बोट की तरह गरजने लगती थी। वो उसका वो खास गाना नहीं गाते थे। उसे हमेशा के लिए के मानी नहीं पता थे, उसे सिर्फ इंतज़ार करना आता था